Subscribe to my channel Neha Preet. It's free to subscribe and hit the bell icon and never miss my any video. हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एंड दिस इज नेहा। और आपके लिए आज मैं अफोर्डेबल ड्रायर लाई हूँ जो कि आपके हेयर के लिए अच्छा भी है। मतलब ख़राब सा कुछ भी उठा के नहीं ले आई हूँ, क्योंकि ऑफकोर्स ली हो तो मुझे भी यूज़ करना है फ्रेंड। सो मैं अफोर्डेबल ड्रायर लाई हूँ कि आप अगर आपको कर्ल करना पसंद है सो आप इससे क्रिएट कर सकते हो घर पे ही, सैलो जाने का जरूरत नहीं है। सो ये वो ड्रायर है जिसको मैं आपके सामने खोलूँगी। ये नोवा का ड्रायर है और मेरा मॉडल मैं बता देती हूँ 2806 है और वॉट 1200 है और इसका प्राइस फ्रेंड ओनली 480 रुपीज़ है। सो मैं ये नहीं कहूँगी फ्रेंड कि ये जो ड्रायर है सबसे बेस्ट ड्रायर है। ये इस रेंज में मतलब सस्ते में ये बेस्ट ड्रायर है। मतलब इस रेंज का जो भी ड्रायर है उसमें ये अच्छा है। और ये कोई भी स्पॉन्सर वीडियो नहीं है फ्रेंड, ये मैं खुद के लिए खरीदी हूँ, तो इसलिए मैं सोची कि मैं आपको बता दूँ। अगर आप लोग में से कोई ड्रायर लेने के बारे में सोच रहे हो तो हाँ, ये ड्रायर आप ले सकते हो। इसके फीचर मैं बता देती हूँ फ्रेंड। पहले तो मैं इसको खोलती हूँ, दिखता है कैसा है। तो ये इस टाइप का बबल रैप होके आया था ताकि टूटे वूटे। और फ्रेंड देखिए, ये जो है ये फोल्ड होता है तो ये स्पेस काफ़ी कम लेगा। ऐसे आप इसको ऐसे रखते हो तो काफ़ी स्पेस लेगा। तो अगर आप इसको ऐसे फोल्ड करके रखोगे तो ये काफ़ी स्पेस कम लेगा। और ये ड्रायर यहाँ पे नोजल दिया है और इसमें ये देखिए दो, मतलब कि इसका ये कोल्ड और आपको हीट दोनों एयर्स से देता है। तो ये काफ़ी अच्छा फ्रेंड, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अगर हम अपने बाल पे एक्सेस हीट यूज़ करते हैं तो वो भी अपने हेयर के लिए अच्छा नहीं होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, जब नहाने के बाद आप कोल्ड एयर यूज किया कीजिए, ना कि गर्म एयर। तो उससे आपके बाल कम डैमेज होंगे और कोल्ड एयर से तो ऑफकोर्स नहीं होंगे, बाल भी ड्राई हो जाएंगे। तो मुझे ये फीचर अच्छी लगी कि इसमें कोल्ड और ड्राई एयर दोनों पास होता है। वो चीज़ इतने कम रेंज के लिए बहुत अच्छा किया। एक चीज़ ही मुझे इसकी अच्छी नहीं लगी, अगर इसमें स्पीड कंट्रोल दे देता फ्रेंड। अगर हीट है तो उसमें भी टेम्परेचर रहता है कि आपको कितना हीट चाहिए, कितना कोल्ड चाहिए, वो बस सेट कर देता तो ये परफेक्ट ड्रायर हो जाता फ्रेंड। तो बस इसमें मुझे यही एक चीज़ नहीं अच्छी लगी, बाकी सब कुछ अच्छी है। सो मैं बोलूँगी कि हाँ, मुझे ये पसंद है और आप ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पे देखिए नेट भी है। सो आपके बाल जो उड़ के फंसने का चांसेस रहता है, इसके नीचे जो मतलब अंदर फैन टाइप्स का होता है जो घूमता है, उसमें आपका बाल बिल्कुल भी नहीं फंसेगा। मैं इसको यूज़ करके देखी हूँ। बस वही स्पीड कंट्रोल अगर हो जाता, टेम्परेचर कंट्रोल, तो ये बेस्ट था। उसको छोड़ के अगर मैं कहूँ तो इस रेंज में ये ऑफकोर्स बेस्ट है। सो अगर आपको ये लेना है तो ये आप अमेजोन से ले सकते हो। मैं इसका लिंक भी डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फ्रेंड। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को कीजिए लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब। थैंक यू।